हाल चाल है जनाब। उम्मीद करना ठीक ठाक हो हसते वसते हो। अज का जनाब साडा व्लॉग है। असी जनाब खलोते हैं पाम जुमेरे बिल्कुल लास्ट होते पाम जुमेरे का व्यू वहाँ ने ब्लू वाटर का व्यू वहाँ ने JPR मरीना ते बड़ा जिहा यार्ड खलोते हैं। तुम चेक करना ब्लू वाटर चेक करो सामने JPR है जनाब। एक यार्ड खलोते हैं जो यूरोपां में जाता है बड़े यूरोपां में जाता है लैके क्रूज ते बड़ा ते जनाब जाता है लैके गड्डियां छड्डियां जांदियां ने नाल बंदे भी जाते हैं ते पूरा नज़ारा ते पूरा व्यू चेक करो। समंदर का भी नज़ारा चेक करो। पूरे चिल मस्ती है पूरा माहौल बने है। चेक करो हाँ जरा समंदर भी चेक करो। वो बिच भी जनाब चिल ते पूरी मस्ती चलती है। वो सामने नज़ारा जूम करके चेक करो जी। मुर्शद जूम करके जरा नज़ारा चेक करो। साढ़े सामने जनाब झूला तो पई दा झूला बहुत मशहूर झूला है। वह भी जूम करो एक बारी। बस करो। Work it.